नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका गणित दर्शन YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम थर्ड मेथड ऑफ फाइंडिंग इनवर्स लैप्लास ट्रांसफॉर्म पढ़ेंगे, विच इज कॉन्वोल्यूशन थ्योरम। बेसिकली कॉन्वोल्यूशन थ्योरम इज यूज फॉर फाइंडिंग एल इनवर्स ऑफ प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस ऑफ एस। उसके पहले कुछ डेफिनेशन और इंपॉर्टेंट रिमार्क्स डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, कॉन्वोल्यूशन इंटीग्रल, एनी इंटीग्रल ऑफ द फॉर्म एफ ऑफ यू इंटू जी ऑफ टी माइनस यू विथ रिस्पेक्ट टू यू फ्रॉम जीरो टू टी इज कॉल्ड कॉन्वोल्यूशन इंटीग्रल और कॉन्वोल्यूशन और फॉल्टन ऑफ एफ एन जी, एंड दिस इंटीग्रल इज डिनोटेड बाय एफ स्टार जी। मीन्स एफ स्टार जी इज इक्वल टू इंटीग्रल एफ ऑफ यू जी ऑफ टी माइनस यू विथ रिस्पेक्ट टू यू। यस, हियर वेरिएबल इज यू एंड लिमिट फॉर यू आर जीरो टू टी। नाउ विथ दिस डेफिनेशन there is an important remark, Fulton satisfies commutative property, f star g equal to g star f। ये कैसे होता है, जरा इसका explanation देख लेते हैं। f star g is integral f of u g of t minus u du from 0 से t। Now we know a property of definite integral which says integral 0 to a f of x dx equal to integral 0 to a f of a minus x dx। Variable can be replaced by this constant, actually 0 plus a minus x, ऐसा हो रहा है। 0 to a के लिए general properties a to b f of x dx is integral a to b f of a plus b minus x, यहां एक लिमिट जीरो है। तो वी अप्लाई दिस प्रॉपर्टी ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल हियर, तो इट कैन बी रिटन एज जीरो टू टी। वेरिएबल को चेंज करना है टी माइनस वेरिएबल से, तो इट बिकम एफ ऑफ टी माइनस यू, वेरिएबल रिप्लेस हो गया, इनटू जी ऑफ टी, तो रहेगा वेरिएबल इज यू माइनस टी माइनस यू डी यू बाय प्रॉपर्टी by property of definite integral which is equal to integral 0 to t f of t minus u into ये bracket open करने पर t minus t 0 minus of minus plus ये बन गया g of u। अभी जब integral लिखा गया था तो f of u into g of t minus u is written as f star g, तो ये notation देखते हुए this will be पहले g of u into f of t minus u is g star f, hence we can say that convolution satisfies commutative property। Okay, now let us see convolution theorem or convolution property। It says if L inverse of f of s is known, that is f of t, and L inverse of g of s is again known, g of t, then L inverse of product f of s into g of s equal to integral f u g of t minus u du from 0 to t, which means Fulton f star g। We want to prove this first and then we'll solve problems depending on convolution theorem। तो इसका प्रूफ देखते हैं। स्टेटमेंट में दिया हुआ है दो फंक्शन के इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म पता हो तो उनके प्रोडक्ट का इनवर्स लैपलास ट्रांसफॉर्म इज गिवन बाय फॉल्टन ऑफ दिस नोन फंक्शंस एफ एन जी। सो प्रूफ, from data we can write f of s is l of f of t, so from data
we have, what we have, f of s is equal to l of ft, and by definition this is nothing but 0 to infinity e power minus st ft dt. Also g of s is equal to l of gt, which is equal to integral 0 to infinity e power minus st gt dt. Now we want to prove l of l inverse of f of s g of s is equal to integral. For this we prove ye l yadi wahan lekar gaye to l of integral is equal to f of s into g of s, right? So to prove convolution theorem, we prove that l of integral and l of convolution, l of integral f u g of t minus u du is equal to f of s into g of s. एक बार ये result prove हो गया तो फिर हम ये l को उधर shift कर सकते हैं. L inverse of product will be integral. Result follow हो जाएगा. चलिए इसको solve करते हैं, इसको simplify करते हैं. So by definition of Laplace transform this L of integral will be L of integral t minus u du is equal to integral 0 to infinity e power minus st into the function. That function is in the form of integral 0 to t f of u g of t minus u du. And this integration is with respect to t. Okay. अब यहां दो इंटीग्रल्स दिख रहे हैं. ये दोनों इंटीग्रल्स को यदि हम कलेक्ट कर लें तो इट बिकम्स, दिस बिकम डबल इंटीग्रल 0 टू इंफिनिटी 0 टू t e पावर माइनस एस टी एफ ऑफ u g of t minus u du dt. Now note that limits of t are 0 to infinity and limits of u are 0 to t. So we write region of double integral and draw it. So here region of double integral is lying between here. Region of double integral lies between, देखिए t varies from 0 to infinity. So t equal to 0, t tends to infinity, और variable u के limits है 0 से t. U equal to 0, U equal to T, as shown in figure. Now let us draw the figure. Figure draw करने के लिए we choose, ये constant limits है, T varying from 0 से infinity, तो ये x axis को T axis मान लेते हैं और y एक्सिस को u एक्सिस सपोज कर लेते, तो ये ओरिजिन हो गया. तो t इक्वल टू 0 मींस इक्वेशन ऑफ दिस लाइन, ये दिस इज t इक्वल टू 0. u इक्वल टू 0 मींस इक्वेशन ऑफ दिस लाइन, दिस इज u इक्वल टू 0. t टेंड्स टू इंफिनिटी मींस ये बढ़ते जा रहे हैं, और u इक्वल टू t मतलब ये y मान रहे हैं हम इसको, ये x मान रहे हैं, तो ये y इक्वल टू x समान हो गया. तो दिस इज लाइन मेकिंग 45 डिग्री, स्लोप इज 1, दिस इज लाइन मेकिंग 45 डिग्री. ओके,
u equal to t. Now in this first quadrant, what is actual reason? ये देखना होगा. तो t varying from 0 to infinity, मतलब t जो x axis के लिए हम use कर रहे हैं, इसके constant limits हैं. इसका मतलब ये जो limits लिए गए होंगे reason के लिए vertical strip consider करके लिए गए होंगे. तो वर्टिकल स्ट्रिप देखते हैं, ये दो रीजन हमको दिख रहे हैं यहाँ पर, तो इसमें से एक्जेक्टली रीजन कौन सा होगा? तो वर्टिकल स्ट्रिप यदि यहां कंसीडर किया, ये वर्टिकल स्ट्रिप, तो इसको यदि मूव कराएं, तो टी वेरीज फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी, ठीक है, ये लिमिट तो टैली होता है. व्हाट अबाउट दिस टू लोअर एंड लाइज ऑन यू इक्वल टू जीरो, ऑलराइट, एंड अपर एंड लाइज ऑन यू इक्वल टू टी, यानी ये लिमिट भी वेरीफाई हो जाते हैं. Means this is the reason of double integral. Right? ये fail हो गया. यदि मान लो यहाँ vertical strip लें, तो t varying from 0 से infinity तो दिखेगा. लेकिन अब उसके लिए lower limit will be, मतलब that means for u, lower limit will be u equal to t, u equal to t, and upper limit will be u equal to infinity. लेकिन यहाँ पर u के जो limits हैं, वो तो 0 से t है. इसका मतलब दिस इज नॉट द रीजन. उसको हटा देते, हमको एग्जैक्ट रीजन समझ में आ गया, तो ये सब हटा दिया. दिस इज आवर रीजन ऑफ डबल इंटीग्रल. दिस इज रीजन ऑफ डबल इंटीग्रल. ओके, सो दिस इज गिवन स्ट्रिप जिससे ये लिमिट्स लिए गए होंगे. नाउ वी चेंज द ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन. तो जब हम इंटीग्रेशन का ऑर्डर चेंज करना चाह रहे हैं, तो जो नेचर होगा स्ट्रिप का उसको चेंज कर देते हैं. मींस वी हैव टू कंसीडर हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप. नाउ दिस इज न्यू स्ट्रिप. चलिए, तो फॉर चेंजिंग ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन वी कंसीडर अ न्यू स्ट्रिप, हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप. फॉर चेंजिंग द ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन We consider new strip, कौन सी लिया है? Horizontal, as shown in figure. Then, अब ये strip के लिए limits discuss करते हैं. अब जब horizontal strip की बात हो रही है, तो u वेरिएबल पहले मिलेगा कांस्टेंट के टर्म में, u एक्सिस को कट करते दिखेंगे ये, तो u के लिमिट्स मूव कराओ. अभी ये रीजन तो अनबाउंडेड है, चले जा रहा है. तो u varies from कहां तक आ सकता है? यहां तक, u इक्वल टू 0 टू इंफिनिटी. एंड सेकंड वेरिएबल, तो उसके लेफ्ट हैंड और राइट हैंड देखने पड़ेंगे, एंड पॉइंट्स, लेफ्ट एंड और राइट एंड. तो लेफ्ट एंड दिख रहा है t इक्वल टू u पर, तो t वेरीज फ्रॉम u इक्वल टू t सेम एज t इक्वल टू u 2. इसका जो राइट एंड है वो कहीं दिख नहीं रहा है, बढ़ते जा रहे हैं, इंफिनिटी, अनबाउंडेड रीजन है इंफिनिटी. मींस आफ्टर चेंजिंग ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन आवर इंटीग्रल बिकम्स देयरफॉर L of integral 0 to t f of u g of t minus u du becomes, ये सब लेफ्ट साइड में ये इंटीग्रल चल रहा था, तो दिस बिकम्स, इसका हमने ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज किया, तो इट बिकम्स डबल इंटीग्रल. लिखते समय कॉन्स्टेंट लिमिट आउटसाइड होगी और वेरिएबल लिमिट इनसाइड होगी. तो कॉन्स्टेंट लिमिट 0 से इंफिनिटी है, ये 0 से इंफिनिटी किसके लिए है? u के लिए, तो ये u बाहर कर दिए. फिर वेरिएबल लिमिट्स हैं u से इंफिनिटी, इसको अंदर रखा. फंक्शन एज इट इज, f ऑफ u g ऑफ t माइनस u, और कुछ था? ये था एक्सपोनेंशियल फैक्टर भी है यहां पर, e पावर माइनस एस टी f ऑफ u g ऑफ t माइनस u. ये जो लिमिट्स हैं
ये t के लिए है, तो t अंदर लिखा gt। क्या किया अभी तक कि ये समझ लेते हैं, हमको कॉन्वोल्यूशन थ्योरम प्रूव करना था, उसके लिए हम प्रूव करना चाह रहे हैं लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ इंटीग्रल इज इक्वल टू प्रोडक्ट एफ ऑफ एस इंटू जी ऑफ एस। तो डेफिनेशन से हमने एल ऑफ इंटीग्रल लिख लिया, बाय डेफिनेशन ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म एल ऑफ इंटीग्रल इज जीरो से इन्फिनिटी फैक्टर एक्सपोनेंशियल फैक्टर ई पावर माइनस एस टी इंटू फंक्शन, जो कि इंटीग्रल फॉर्म में, दोनों इंटीग्रल को पास में ला दिए, आउटर लिमिट पर कॉन्स्टेंट लिमिट है जो कि टी के लिए है, और फिर जीरो से टी जो लिमिट्स यू के लिए है, और फंक्शन में ई पावर माइनस एस टी एफ यू जी ऑफ टी माइनस यू। फिर हमने डिस्कस किया ये लिमिट्स, इसको ड्रॉ किया, चेंजिंग ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन करने के लिए हमने स्ट्रिप का नेचर वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल किया, और उसके अकॉर्डिंगली अभी हमारा न्यू इंटीग्रल आफ्टर चेंजिंग ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन ये आ गया। इसके आगे देखते हैं, अच्छा इसका स्क्रीनशॉट लिया जा सकता है, डन चलें। ओके नाउ यहां थोड़ा सा एडजस्टमेंट करते हैं, देखो लेफ्ट हैंड साइड यही है एल ऑफ इंटीग्रल, दिस इज इक्वल टू इंटीग्रल जीरो से इंफिनिटी इंटीग्रल यू से इंफिनिटी ई पावर, अभी जो माइनस एस टी है इसको हम ये वेरिएबल के नोटेशन में जरा लाने की कोशिश करते हैं, एक जगह वेरिएबल यू है एक जगह टर्म टी माइनस यू है, तो देखिए ध्यान से ई पावर माइनस एस टी माइनस यू प्लस यू ऐसा लिखा जा सकता है, t माइनस यू प्लस यू। ओके अब ऐसा लिखने के बाद क्या होगा देखेंगे, f ऑफ u g ऑफ t माइनस यू, पहले dt है और फिर du है, du एक्सपोनेंशियल फैक्टर को और ठीक ठाक कर देते, जीरो से इंफिनिटी u से इंफिनिटी, इसको e पावर माइनस एक टर्म इसके साथ लेते और दूसरी टर्म u के साथ लेते हैं, तो e पावर माइनस s t माइनस u इंटू e पावर माइनस s u f u g ऑफ t माइनस u dt du। ओके नाउ this can be limits, these are the limits for u, these are the limits for u and this is limit for t, to jo limit for u hai usko dekho alag kar dete, integral 0 se infinity e power minus su fu du, ek integral alag ho gaya aur dusra integral integral u se infinity e power minus s times t minus u इंटू जी ऑफ टी माइनस यू डी टी, लिमिट ऑफ t के साथ में है। ओके अब जब ये लिमिट ऑफ t है तो t वेरीज फ्रॉम u टू इंफिनिटी, तो इस रेफरेंस के लिए u फिक्स जैसा काम कर रहा होगा, कॉन्स्टेंट जैसा काम कर रहा होगा, बाय डेफिनेशन ऑफ लैपलास ट्रांसफॉर्म दिस इज नथिंग बट f ऑफ s, और फर्स्ट वी राइट इट एज l ऑफ f of t और l of f of u, this can be written as l of f of u, variable u है इसलिए l of f of u, लेकिन जब इसका लैपलेस ट्रांसफॉर्म लिया जाएगा that will be function of s, तो which can be written as capital F of s into, इसको कुछ नाम दे देते say i1, अभी i1 को simplify करके देखेंगे होता क्या है, where i1 equal to u से इंफिनिटी e पावर माइनस s टाइम्स t माइनस u g ऑफ t माइनस u dt। अब ये तो कैपिटल f ऑफ s हो गया, यहां पर कैपिटल g ऑफ s चाहिए था, इसका मतलब ये जो इंटीग्रल है ये इंटीग्रल
लैप्लास ट्रांसफॉर्म ऑफ जी ऑफ टी कहो या जी ऑफ यू, स्मॉल जी ऑफ टी या स्मॉल जी ऑफ यू, ऐसा मिले। उसके लिए काम तभी बनेगा जब ये सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट होगा, ई पावर माइनस एस टाइम सम वेरिएबल। तो इसकी जगह हम कुछ नया वेरिएबल पुट करते हैं, पुट टी माइनस यू इज इक्वल टू जेड, न्यू वेरिएबल, न्यू वेरिएबल। वी भी पुट कर सकते थे बट यू और वी में कंफ्यूजन ना हो इसलिए कुछ नया वेरिएबल एकदम डिफरेंट जेड पुट कर दिया। तो जो भी कुछ चीजें टी से रिलेटेड है सब अभी न्यू वेरिएबल में कन्वर्ट होगी। तो दिस इंप्लाइज डी टी, ये तो कॉन्स्टेंट जैसा हो गया, इसका डेरिवेटिव जीरो इज इक्वल टू डी जेड। एंड लिमिट्स, लिमिट्स देखो क्या होते हैं, टी यदि यू है तो यहां लिखा टी इज यू, यू माइनस यू जीरो, तो जेड बन गया जीरो। और टी यदि इन्फिनिटी टेंड कर रहा हो, टी टेंड्स टू इन्फिनिटी, इन्फिनिटी माइनस सम कॉन्स्टेंट विल अगेन इन्फिनिटी, तो जेड टेंड्स टू इन्फिनिटी। तो विथ दिस सब्स्टिट्यूशन आई वन बिकम्स, आई वन बिकम्स, लिमिट्स क्या बने, यू था तो जीरो बन गया और इन्फिनिटी था तो इन्फिनिटी ही रहा, जीरो से इन्फिनिटी, ई पावर माइनस एस जेड जी जेड डी जेड, डी टी इज डी जेड, विच इज नथिंग बट लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ जी ऑफ जेड, लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ जी ऑफ जेड, ये क्या आ रहे थे हम। सो दिस इज लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ एफ ऑफ यू एंड आई वन इज लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ जी ऑफ जेड, काम कंप्लीट हो गया। फाइनल स्टेप्स लिख लेते हैं, देयरफोर लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ इंटीग्रल लैपलास ट्रांसफॉर्म ऑफ इंटीग्रल जीरो से टी एफ ऑफ यू जी ऑफ टी माइनस यू डी यू इज इक्वल टू, ये लेफ्ट हैंड साइड, ये इंटीग्रल चल रहा था ये लेफ्ट हैंड साइड में, इज इक्वल टू एल ऑफ एफ ऑफ यू इज नथिंग बट एफ ऑफ एस एंड आई वन इज एल ऑफ जी ऑफ जेड इज नथिंग बट जी ऑफ एस। ये जो वेरिएबल है, ये जो वेरिएबल जेड है, रिजल्ट इस वेरिएबल पर डिपेंड नहीं करेगा, रिजल्ट तो ये पैरामीटर एस पर डिपेंड करेगा। तो रिजल्ट विल बी डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर जी इन टर्म्स ऑफ एस, सो दिस इज एफ ऑफ एस इंटू जी ऑफ एस। आगे का काम, एल उधर गया तो एल इनवर्स of f of s into g of s is equal to integral 0 से t f u g of t minus u du, hence follows the result, hence follows the result। ये काम complete करने के बाद, right, l inverse उधर ले जाने के बाद, this completes the proof of convolution theorem, okay। देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। नाउ वी सॉल्व एग्जांपल्स डिपेंडिंग ऑन कॉन्वोल्यूशन थ्योरम। तो कुछ सिलेक्टेड प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, राइट। Example, find inverse Laplace transform, inverse Laplace transform of s upon s square plus 1 into s square minus 4 by using convolution theorem। अब जब ऐसा मेंशन किया हो convolution theorem तो हमें यही theorem यूज करना होगा, otherwise केवल प्रॉब्लम L inverse, इसका L inverse फाइंड करने का होता,
तो क्या किया जा सकता था वो ओरली डिस्कस कर लेते हैं. न्यूमरेटर इज एस, डिनोमिनेटर इज एस स्क्वायर प्लस वन, क्वाड्रेटिक फैक्टर है जो फर्दर रिड्यूस नहीं हो सकता. लेट इट बी एस स्क्वायर माइनस फोर, यस ये रिड्यूस हो सकता है एस माइनस टू इंटू एस प्लस टू में. तो दो लीनियर फैक्टर बन गए एस प्लस टू एस माइनस टू और एक क्वाड्रेटिक फैक्टर हो गया एस स्क्वायर प्लस वन. इसको लास्ट मेथड से, प्रीवियस मेथड से, पार्शियल फ्रैक्शन मेथड से सॉल्व किया जा सकता है. तो इसको एक बार आप सॉल्व करके देखिएगा, इससे आंसर फाइंड कीजिएगा. हम अभी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे कॉन्वोल्यूशन थ्योरम से. तो सबसे पहले तो हमें इसको एफ ऑफ एस इंटू जी ऑफ एस में आइडेंटिफाई करना होगा कि हम कैसे एफ चूज करें, कैपिटल एफ, और कैसे जी चूज करें. तो सॉल्यूशन, अब ये जो एक एस है, ये एक एस या तो एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस वन के साथ हो सकता है या फिर एस अपॉन एस स्क्वायर माइनस फोर के साथ हो सकता है. ठीक है, अब हमें यह भी सोचना होगा कि जब हम इंटीग्रल फाइंड करते हैं तो इंटीग्रल में एक सिंपल फंक्शन होता है एफ ऑफ टी, एफ ऑफ यू, और दूसरा फंक्शन होता है जी ऑफ टी माइनस यू. तो सिंपल फंक्शन बन जाए ऐसा हमको कैपिटल एफ चूज करना होगा. तो यहां जितना कॉम्प्लिकेटेड हम कैपिटल एफ ले लेंगे उतना सिंपल हमको स्मॉल एफ ऑफ यू मिल जाएगा. तो देखते हैं इसको. लेट कैपिटल एफ ऑफ एस इक्वल टू, पहले एक चॉइस ऐसे लेके देखते हैं, एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस वन. यदि इसको कैपिटल एफ ऑफ एस लिया तो जी ऑफ एस हो जाएगा वन अपॉन एस स्क्वायर माइनस फोर. ओके, एफ ऑफ एस इज एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस वन. इससे यदि हम एफ ऑफ टी फाइंड करें लैपलास इनवर्स, तो दिस गिव्स एफ ऑफ टी इज एल इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एस which is L inverse of S upon S square plus 1 which is equal to cos t. Standard formula. यानि F of t हो गया cos t. और इससे G मिलेगा, G of t is equal to L inverse of G of S, L inverse of 1 upon S square minus 4 means 2 का square हो गया. So it is equal to sine of 2t upon 2. Sine of 2t upon 2. अब जब इंटीग्रल में जाएंगे तो इंटीग्रल में दिस इज माइनस, इट इज साइन एच. यस यस यस, साइन एच 2t upon 2. साइन एच 2t upon 2. अब ये जो g फंक्शन है वो हाइपरबोलिक फंक्शन में आ गया. हाइपरबोलिक फंक्शन के स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन के फॉर्मूले जैसे हमको सर्कुलर फंक्शन के फॉर्मूले पता होते हैं इस तरह से नहीं होते हमारे पास. तो उसको हमको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, उसकी डेफिनेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, और वो भी जी ऑफ टी माइनस यू को. तो ये जो डिफिकल्टी है, ये डिफिकल्टी को हम यहीं पर अवॉइड कर सकते हैं. कैसे? इनको रिफ्रेम करके जब हमको दिख रहा है कि ये हाइपरबोलिक फंक्शन में आ गया और इंटीग्रल में जब लेकर जाएंगे तो वो साइन एच टू टाइम्स टी माइनस यू मिलेगा. तो ये जो डिफिकल्टी है इनके नेचर चेंज करके हम इनको यही ठीक कर लेते हैं. तो लेट एफ ऑफ एस इक्वल टू वन अपॉन एस स्क्वायर माइनस फोर ऐसा ले सकते हैं, और जी ऑफ एस इक्वल टू एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस वन. तो दिस इंप्लाई एफ ऑफ टी इज इक्वल टू साइन एच टू टी अपॉन टू एंड जी ऑफ टी इज इक्वल टू कॉस टी. अब जब हम इंटीग्रल में, कॉन्वोल्यूशन इंटीग्रल में जी ऑफ टी माइनस यू की बात करेंगे तो वो सिंपल दिखेगा कॉस ऑफ टी माइनस यू, उसको हैंडल किया जा सकता है. पॉइंट समझ में आ रहा है? हम एट रैंडम अपने मन से एक एफ और एक जी के साथ चल सकते हैं. वो चलने के बाद समझ में आएगा कि ये जो हमारी चॉइस है ये चॉइस
प्रॉपर है क्या इंटीग्रल सॉल्व करने के लिए. तो वी चूज दिस कैपिटल एफ एंड दिस कैपिटल जी. तो ये पार्ट अभी काम का नहीं था, इसको आप हटा सकेंगे यहाँ से, दिस इज नॉट यूजफुल नाउ. अच्छा यहाँ हमने डिटेल लिखा नहीं क्योंकि कैसे फाइंड किया, ये यहाँ कवर हो गया. राइट नाउ बाय कॉन्वोल्यूशन थ्योरम हम लिखेंगे एल इनवर्स ऑफ एफ ऑफ एस इंटू जी ऑफ एस इक्वल टू इंटीग्रल जीरो टू टी एफ ऑफ यू जी ऑफ टी माइनस यू डी यू. राइट यहां पर वैल्यू पुट कर देते सब. दिस इंप्लाय एल इनवर्स ऑफ फॉर यहां एक मेंशन कर देते फॉर सिंपल कैलकुलेशन पर्पस लेट एफ ऑफ एक्स इक्वल टू दिस एंड जी ऑफ एक्स इक्वल टू दिस. ओके पहले ये चॉइस लिया, ओके समझ में आया यहां से, तो फिर हमने सिंपल कैलकुलेशन पर्पस के लिए नेचर चेंज कर दिया. राइट व्हाट इज कैपिटल एफ ऑफ एक्स 1/s²-4 कैपिटल जी ऑफ एक्स इज s/s²+1 इक्वल टू इंटीग्रल 0 से t. एफ ऑफ यू रखना है, एफ ऑफ टी दिख रहा है तो t को u से रिप्लेस कर दो तो इट विल बी साइन एच 2u/2. जी ऑफ टी हमारे सामने है cos t, हमको चाहिए जी ऑफ टी माइनस यू, तो टी को रिप्लेस करके टी माइनस यू लिखेंगे तो यहां पर टी माइनस यू हो जाएगा. तो जी ऑफ टी माइनस यू विल बी cos ऑफ टी माइनस यू डी यू. अब एक फंक्शन सर्कुलर है और एक फंक्शन हाइपरबोलिक है, ऐसे प्रोडक्ट का इंटीग्रेशन तो पता नहीं. तो ये जो हाइपरबोलिक फंक्शन है इसको इसके बेसिक डेफिनेशन में कन्वर्ट करते हैं. यस वी नो दैट साइन एच जेड इज इक्वल टू e^z - e^-z/2 दिस इज डेफिनेशन. तो इसको लिख लेते हैं एल इनवर्स ऑफ s/s²-4 × x²+1. ये जो अभी हमने काम किया यहां ये काम आपका वो जो कन्वोल्यूशन कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता था इस वजह से पॉसिबल है. ओके ये कांस्टेंट बाहर कर दो 1/2 बाहर इंटीग्रल 0 से t. अब यहां रहेगा साइन एच 2u मतलब z का काम कर रहा है 2u तो ये e^(2u - e^-2u)/2 ये डेफिनेशन लगी इंटू cos ऑफ t माइनस यू डी यू. अब ये इंटीग्रल तो सॉल्व किया जा सकता है, ये कांस्टेंट को भी बाहर कर देते 1/4 इंटीग्रल 0 से t e^(2u - e^-2u)/t - u du. वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन इज u. ओके अब एक्सपोनेंशियल के साथ cos फंक्शन है तो इसका कुछ एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है e^ax (cos bx+c). इनको पहले सेपरेट कर देते हैं. दिस इज 1/4 कर्ली ब्रैकेट में दो इंटीग्रल देखेंगे इंटीग्रल 0 से t e^(2u cos t - u du) - second integral 0 se t e^(2u - t u du). अब ये जो है फॉर्मूला इसको रिकॉल कर लेते हैं, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, आप इसको ऐसे सॉल्व करते जाएंगे तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट वो रिपीट करना होगा, दो बार उसको लगाना होगा. तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला रिकॉल करते हैं और उसको यूज करते हैं. वी नो दैट इंटीग्रल e^(ax) cos bx+c dx इज इक्वल टू यहां नीचे थोड़ा बड़ा एक्सप्रेशन है e^ax (a²+b²)
ये a x का कोएफिशिएंट यानी वेरिएबल का कोएफिशिएंट एंड b इज यहां पर एंगल में जो x का कोएफिशिएंट है वो इनटू a टाइम्स cos bx प्लस c प्लस b टाइम्स sin bx प्लस c, ये फॉर्मूला है। ऐसे ही फॉर्मूला e पावर ax इंटू साइन बी एक्स प्लस सी के लिए भी हो सकता है, उसको भी यही रिकॉल कर लेते हैं और ये दोनों आप याद रखेंगे। अभी यहां पर cos के साथ ये प्रोडक्ट दिख रहा है, साइन के साथ प्रोडक्ट होगा तो वो फॉर्मूला काम आएगा। ऑल्सो एंड इंटीग्रल e पावर ax इंटू साइन बी एक्स प्लस सी डी एक्स इक्वल टू, इसका रिजल्ट ये तो टर्म e पावर ax अपॉन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर तो सेम होता है, ब्रैकेट में थोड़ा चेंज रहेगा, a टाइम्स साइन ऑफ बी एक्स प्लस सी माइनस b टाइम्स कॉस ऑफ बी एक्स प्लस सी। ये ऐसे दो फॉर्मूले, तो हमारी केस में e पावर ax इंटू कॉस बी एक्स प्लस सी ये फॉर्मूला अप्लीकेबल होते दिखेगा। इसको अप्लाई करते हैं, ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। ओके अच्छा, इसका इमेज लिया था, देख लीजिए अभी डब करने में आ गए, यहां से भी काम की चीजें हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो ये सब चल रहा है, L इनवर्स ऑफ S अपॉन S स्क्वायर माइनस 4 इनटू S स्क्वायर प्लस 1 इक्वल टू, यहां पर रुके थे हम, अब यहां हमको फॉर्मूला अप्लाई करना है, तो 1 बाय 4 तो कॉमन है, 1 बाय 4 इनटू ये इंटीग्रल भी पहले बात कर लेते हैं। अब जरा ध्यान देंगे, वेरिएबल इज x, तो x का कोएफिशिएंट एक्सपोनेंशियल के पावर में और x का कोएफिशिएंट ये cos के एंगल में, तो वेरिएबल u, तो यहां u का कोएफिशिएंट यानी ये a का काम कर रहा है 2 और यहां u का कोएफिशिएंट माइनस 1 ये काम कर रहा है b का, तो अप्लाई करते रूल मिलेगा e पावर 2u अपॉन 2 का स्क्वायर प्लस माइनस 1 का स्क्वायर इनटू, थोड़ा लेंदी होगा एक्सप्रेशन, यहां नीचे लिखना लिखते हैं, This is equal to 1 by 4 into integral, पहले इसके लिए लिखते e power 2u upon 2 का square plus minus 1 का square into a times cos bx plus c, तो हमारा a है 2 times cos t minus q, पूरा आएगे t minus q plus b times sin bx plus c, तो b है कोएफिशिएंट ऑफ u, तो इट इज प्लस माइनस 1 टाइम्स, यानी b की वैल्यू माइनस 1 है, साइन ऑफ पूरा जो एंगल है वो t माइनस u कंप्लीट। फिर ये इसके साथ में भी ओपन होगा ब्रैकेट, तो माइनस 1 बाय 4। अब इसकी बात करते हैं, ये इंटीग्रल की बात करते हैं, तो अब यहां a का काम कर रहा है माइनस 2 और b का काम कर रहा है माइनस 1, फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, e पावर माइनस 2u अपॉन माइनस 2 का स्क्वायर प्लस माइनस 1 का स्क्वायर इनटू a टाइम्स cos bx प्लस c, a इज माइनस 2, तो माइनस 2 टाइम्स cos t माइनस u, a टाइम्स cos कंप्लीट cos प्लस b टाइम्स व्हाट इज b माइनस 1, प्लस माइनस 1 टाइम साइन ऑफ कंप्लीट एंगल टी माइनस सी। अच्छा, ये जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला तो इंडेफिनेट इंटीग्रल के लिए, तो हमने इंडेफिनेट इंटीग्रल के लिए लिख दिया, लेकिन दोनों जगह लिमिट 0 से टी है, 0 से टी है, तो ये जो कंप्लीट रिजल्ट है, ये पूरे रिजल्ट का लिमिट लेना होगा हमको 0 से टी,
तो ये जो पूरा रिजल्ट आया है, ये पूरे रिजल्ट का लिमिट 0 से टी, कंप्लीट रिजल्ट का लिमिट 0 से टी अप्लाई करते हैं। पहले टी ले, पहले टी सपोज करते हैं। तो ये लिमिट किसके लिए है? वेरिएबल यू के लिए। तो टी लिमिट लेते हैं यू की जगह पर। दिस इज 1/4 ई पावर 2 टी, 4+1 5 ब्रैकेट 2 टाइम्स टी की जगह यू की जगह टी आ रहा है, यू की जगह टी आ रहा है। तो टी माइनस टी 0, कॉस 0 इज 1, 2 × 1 है ना, लिख देते हैं। माइनस यू की जगह टी आ रहा है, साइन 0 इज 0, ये ब्रैकेट बंद। फिर ये माइनस 1/4 ई पावर माइनस 2t अपॉन 5 ब्रैकेट, यू की जगह टी आ रहे हैं तो माइनस 2 टाइम्स टी माइनस टी 0, कॉस 0 इज 1, माइनस ये यू है ना, दिस इज यू, यू की जगह टी आ रहा है, टी माइनस टी 0, साइन 0 इज 0। ये तो अपर लिमिट के लिए हुआ केवल, ये पूरा एक्सप्रेशन अपर लिमिट के लिए हुआ। अब माइनस लोअर लिमिट के लिए एक्सप्रेशन देखते हैं, लोअर लिमिट के लिए, जीरो के लिए। तो यहां 1/4 ई पावर 0, मतलब 1 डायरेक्ट लिख देते हैं, ई पावर 0 इज 1 अपॉन 5 इनटू यू के लिए 0 है, तो ये रह गया 2 टाइम्स कॉस 3, यू के लिए 0 है, माइनस माइनस साइन टी। फिर ये नेक्स्ट टर्म, नेक्स्ट टर्म देखो, माइनस 1/4 0 ई पावर 0, माइनस 0 है ना, ई पावर 0 इज 1, 1/5 ब्रैकेट में यू की जगह 0, तो माइनस 2 कॉस टी, माइनस 2 कॉस टी, यू की जगह 0, माइनस साइन टी, माइनस साइन टी, करली ब्रैकेट। सिंप्लीफाई करते हैं तो ये 1/20 ई पावर 2t इंटू 2 माइनस 1/20, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो 2/20 बाहर कर देते हैं, ब्रैकेट में रह गया ई पावर 2t माइनस ऑफ माइनस प्लस ई पावर माइनस 2t। प्रॉपर कैलकुलेशन देखिएगा, 2 अपॉन 20, ये कॉमन हो गया e पावर 2t और यहाँ माइनस ऑफ माइनस प्लस, ये कंप्लीट हुआ। इसको देखते हैं, ये 1/20 दोनों जगह है, तो 1/20 तो बाहर कर दो, पहले 1/20 बाहर कर दो, ब्रैकेट में क्या बचा 2 cos t, अरे माइनस साइन है यहाँ, ओके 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 माइनस साइन है, तो माइनस 1/20 2 cos t माइनस साइन t माइनस ऑफ माइनस प्लस, हाँ कुछ टर्म कैंसिल होते दिखेंगे, देखो 2 cos t माइनस साइन t माइनस ऑफ माइनस प्लस 2 टाइम्स cos t और माइनस ऑफ माइनस प्लस साइन t, तो माइनस साइन t प्लस साइन t कैंसिल हो गया, ये हो गया 4 टाइम्स cos t, तो इट इज इक्वल टू 1/10 e पावर 2t प्लस e पावर माइनस 2t माइनस 1/20 2 cos t प्लस 2 cos t इज 4 cos t। अब ये फंक्शन तो cos t में है, इसको भी कन्वर्ट किया जा सकता है, इसको कन्वर्ट किया जा सकता है अपॉन 2 करके, तो ये दिस कैन बी रिटन एज 2 से बैलेंस करते हैं 2 अपॉन या ऐसे ही करते हैं ना 1/5 इसका 2 एक इधर दे देते हैं e पावर 2t प्लस e पावर माइनस 2t अपॉन 2 माइनस 1/5 4 से डिवाइड हो गया cos t। अभी हमने देखा था sin x z, sin x z था e पावर z माइनस e पावर माइनस z अपॉन 2, ऐसे कुल दिख रहा है यहाँ पर z की जगह 2t है, तो दिस बिकम
देखो 1/5 कॉमन ले लेते दोनों जगह से, ये बन गया साइन एच टू टी, साइन एच टू टी माइनस कॉस टी। लेफ्ट साइड में क्या चल रहा है, ये एल इनवर्स ऑफ एस अपॉन एस स्क्वायर माइनस 4 इंटू एस स्क्वायर प्लस 1। तो दिस विल बी द आंसर। ओके, तो सब कुछ डिपेंड करता है कैपिटल एफ और कैपिटल जी कैसा है प्रॉब्लम में, उसके अकॉर्डिंगली बेसिकली हमको इंटीग्रल सॉल्व करना है। एक और एग्जांपल देखते हैं, थोड़ा डिफरेंट नेचर का, ठीक। एग्जाम्पल फाइंड एल इनवर्स ऑफ एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस 1। अब नहीं लिखा है, कॉन्वोल्यूशन थ्योरम नहीं लिखा है, बट स्टिल वी फाइंड इट बाय कॉन्वोल्यूशन थ्योरम। तो हमें सबसे पहले तो वहां दो फंक्शन गेस करने होंगे, सॉल्यूशन। अब चाहे तो यहां पर एक एस डिलीट कर सकते हैं, एक एस डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन नहीं करेंगे अभी हम। हम इसी को फंक्शन मानकर सपोज करते हैं कि हम एफ और जी कैसे लें, कैपिटल एफ और कैपिटल जी कैसे लें। एक चॉइस ऐसी हो सकती है एस अपॉन एस स्क्वायर प्लस 1, और फिर एक फंक्शन दे देगा 1 अपॉन एस स्क्वायर। तो 1 अपॉन एस स्क्वायर का इनवर्स लैपलेस ट्रांसफॉर्म आसान होगा, टी होगा, सिंपल सा होगा। और ये यदि s अपॉन एस स्क्वायर प्लस 1 लेते हैं तो उसका l इनवर्स मिलेगा cos t। अब डिपेंड करता है कि हम किसको लेकर सॉल्व करते हैं। देखो कैपिटल f ऑफ s, यदि s अपॉन एस स्क्वायर प्लस 1 ले और कैपिटल g ऑफ s को 1 अपॉन एस स्क्वायर ले लें, तो दिस इंप्लाय स्मॉल f ऑफ t इज l इनवर्स ऑफ कैपिटल f ऑफ s, which is L inverse of S upon S square plus 1, which is equal to cos t. Cos t, ठीक से लिखते हैं, cos t. And G of t is equal to L inverse of G of S, L inverse of 1 upon S square. 1 upon S square मतलब 1 plus 1 है. This 2 is 1 plus 1, so result will be t power 1 upon 1 factorial. That is t only. सिंपल फंक्शन, तो उसका g ऑफ t माइनस u बनाना आसान है। बाय कॉन्वोल्यूशन थ्योरम l इनवर्स ऑफ f ऑफ s इंटू g ऑफ s इक्वल टू इंटीग्रल 0 से t f ऑफ u g ऑफ t माइनस u du, इंप्लाय l इनवर्स ऑफ, रख दो फंक्शन s अपॉन s स्क्वायर प्लस 1 इंटू 1 अपॉन एस स्क्वायर इक्वल टू 0 से t f ऑफ u, यस f ऑफ t इज cos t, तो f ऑफ u विल बी cos u इंटू g ऑफ t इज t, तो g ऑफ t माइनस u, t रिप्लेस बाय t माइनस u, तो दिस विल बी t माइनस u du। सिंपल इंटीग्रेशन है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, एक एलजेब्रिक फंक्शन है। रूल पता है आई लेट और लाइट रूल, एल आई ए टी, जिसको हम जनरली आई लेट ऐसा प्रोनाउंस करते हैं, आई और लेट इन दोनों को चेंज कर दिया तो इट बिकम्स आई एल ए टी ई, याद रखने के लिए आसान होता है। तो फर्स्ट फंक्शन इज एलजेब्रिक, सेकेंड फंक्शन इज ट्रिग्नोमेट्रिक। फर्स्ट फंक्शन इज एलजेब्रिक, सेकेंड फंक्शन इज ट्रिग्नोमेट्रिक। अप्लाई करते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, सो इट इज इक्वल टू देयरफॉर एल इनवर्स ऑफ एस अपॉन एस
square into x square plus 1 is equal to first t minus u integral of second, integral of second cos u का integral sin u minus integral derivative of first with respect to t चाहिए, it is 1 into integral of second, oh this is u, sorry. So first as it is integral of second with respect to u, ऐसे writing mistake यदि हुई तो समझ में आ जाता, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते वैसे वैसे समझ में आता है, फर्स्ट इंटीग्रल ऑफ सेकंड, अब पूरा पूरा लिख दो सर, इंटीग्रल ऑफ सेकंड कॉस यू डी यू माइनस बिग इंटीग्रल डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, वेरिएबल ऑफ इंटीग्रेशन इज यू, टी माइनस यू इंटू इंटीग्रल ऑफ सेकंड कॉस यू डी यू और इसका इंटीग्रेशन यू, ये तो इंडेफिनेट इंटीग्रल हुआ, हमको लिमिट लेनी है 0 से t, तो इस पर लिमिट ली जाएंगी 0 से t और ये इंटीग्रल पर लिमिट ली जाएंगी 0 से t, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, इट इज इक्वल टू t माइनस u, नाउ cos u का इंटीग्रेशन u से इज sin u, स्टैंडर्ड रिजल्ट से लिमिट 0 से t माइनस इंटीग्रल 0 से t डेरिवेटिव ऑफ t माइनस u विद रिस्पेक्ट टू u, यस नाउ इट इज माइनस 1 एंड इंटीग्रल ऑफ cos u इज sin u du, अपर लिमिट पुट करते हैं u के लिए है तो t माइनस t 0, लोअर लिमिट के लिए sin 0 की वजह से 0, तो बोथ लिमिट पर ये वैनिश हो गया, ये टर्म वैनिश हो गई, माइनस बाहर कर दिया, प्लस बचा इंटीग्रल 0 से t sin u du which is equal to integral of sin u is minus cos u, limit 0 से t minus cos t minus cos 0 which is minus cos t, cos 0 is 1, so therefore L inverse of s upon s square into s square plus 1 is bracket for ठीक कर लेते 1 माइनस cos t आंसर, सिंपल रिजल्ट है तो इसको वेरीफाई करके देखा जा सकता है कि जहां से हमने शुरू किया था यदि इसका L ले तो ऐसा मिलता है क्या, ये चेक किया जा सकता है, ओके सिंपल है, इसलिए इसको कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या हो रहा है, देखो L ऑफ नोट L ऑफ 1 माइनस cos t इज L ऑफ 1 माइनस L ऑफ cos t, L ऑफ 1 इज 1 बाय s माइनस L ऑफ cos t इज s अपॉन s स्क्वायर प्लस 1, LCM ले लेते s इंटू s स्क्वायर प्लस 1, ऊपर आया s स्क्वायर प्लस 1 माइनस s स्क्वायर विच इज इक्वल टू 1 अपॉन s इंटू s स्क्वायर प्लस 1, सेम एज द गिवन फंक्शन, ऊपर s है नीचे s स्क्वायर है, तो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म विल बी 1 अपॉन s इंटू s स्क्वायर प्लस 1, तो यदि हम यहां s को डिवाइड करके एक 1 अपॉन s स्क्वायर प्लस 1 फंक्शन लेते और दूसरा 1 अपॉन s लेते तब भी हमारा आंसर ये करेक्ट होता था, हमने बिना डिवाइड के जो फंक्शन दिए हैं वो फंक्शन का नेचर एज इट इज रखते हुए कैपिटल f और कैपिटल g चूज किया, ओके सो विद दिस वी स्टॉप हियर, कॉन्वोल्यूशन थ्योरम के और भी एग्जांपल आप बुक की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं, काफी सॉल्व एग्जांपल हिमालय की बुक में है जो हम रेफर कर रहे हैं, हिमालय पब्लिकेशन का मैथमेटिक्स जिसमें हम एक ऑथर भी हैं, और भी कोई दूसरे बुक आप इनवर्स लैप्लास ट्रांसफॉर्म के लिए यूज कर सकते हैं, फॉर आरटीएम नागपुर यूनिवर्सिटी दिस इज 1 यूनिट, तो ये कंप्लीट होता है, नेक्स्ट यूनिट में इसके एप्लीकेशंस है जो हम अगले वीडियो से शुरू करेंगे, तब तक के लिए एक बार आप पूरा रिविजन कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा, टेक केयर, जय गणेश।